सब्सक्राइब कीजिए भारत योगी को, बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले हेल्थ वीडियो पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित आर्य और स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल भारत योगी पर। पान अपने इस देश में सभी जगह मिलता है। हर एक व्यक्ति परिचित है पान से। काफ़ी व्यक्ति खाते हैं पान को, लेकिन वो पान के पत्तों के फ़ायदे में नहीं जानते। उन्हें नहीं पता कि पान के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। लेकिन दोस्तों, स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो पान के जो पत्ते हैं वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा स्वास्थ्य लाभ हमें देते हैं। पान से अनेकों लाभ हैं जो आपको पहुँचते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताएंगे पान के क्या क्या फ़ायदे हैं। यदि आपको खांसी है तो आप खांसी को भी काफ़ी आसानी से इससे दूर कर सकते हैं। आपको हल्दी को गर्म करना है और पान में लपेटकर उसको चबाना है। इससे आपकी जो खांसी है वो दूर हो जाएगी। और आप चाहें तो जैसे जुकाम है या फिर खांसी दूर नहीं हो रही है तो आप इसके साथ में लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे काफ़ी जल्दी आपकी खांसी और जुकाम दूर हो जाएगा। पाचन आपकी पाचन शक्ति को मजबूत करें। दोस्तों, पान खाना पाचन क्रिया के लिए फ़ायदेमंद है। ये आपकी जो सैलिवरी ग्लैंड है उनको सक्रिय कर देता है और आपकी जो लार है उसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा योगदान देता है। क्योंकि आपको हम बता दूं, जो हमारी लार है वो भोजन के साथ में पेट में जाती है, जिससे हमारा भोजन पचता है, वो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद सिद्ध होती है। यदि आपको कब्ज़ की समस्या है, अपच रहती है, गैस बनती है, तो आपको पान के पत्तों का सेवन जरूर करना चाहिए। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होंगे। मुंह के स्वास्थ्य के लिए भी पान है काफ़ी फायदेमंद। दोस्तों, पान के पत्ते में कई ऐसे तत्व होते हैं जो बैक्टीरिया के प्रभाव को कम करने में अपना योगदान देते हैं। जिन लोगों के मुंह में बदबू आती है, दुर्गंध आती है, उनके लिए पान का सेवन काफ़ी फायदेमंद होता है। इसमें इस्तेमाल होने वाले मसाले जैसे लौंग, इलायची, यदि आप इसके साथ में खाते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देता है। मसूड़े में गांठ या फिर सूजन हो जाए तो आप पान के पत्ते का इस्तेमाल करें। यदि आप पान के पत्ते का इस्तेमाल करते हैं तो आपके मसूड़ों की सूजन और गांठ को काफ़ी आसानी से कम कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको सर्दी है या फिर सर्दी लग गई है तो पान के पत्ते आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होंगे। यदि आप इसे शहद के साथ मिलाकर खाते हैं तो आपको इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। इसमें ऐसे गुण हैं जो आपके सिर दर्द में भी आराम पहुंचाते हैं। जिन व्यक्तियों को लगातार सिर में दर्द रहता है उनको ये जल्दी ही ठीक कर देता है। और दोस्तों, यदि आपको चोट लग जाए, चोट लगने पर आप पान का सेवन घाव को भरने में भी कर सकते हैं। दोस्तों, इतने छोटे छोटे फ़ायदे, इतने अच्छे अच्छे फ़ायदे हैं पान के। यदि आप पान के पत्तों का इस्तेमाल करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, आयुर्वेद की पुस्तकें पढ़ा कीजिए, उसमें आपको एक एक जड़ी बूटी, एक एक वृक्ष, हर चीज़ के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। खुलकर उसमें जानकारी मिलेगी। वीडियो में दोस्तों सिर्फ छोटी छोटी जानकारियाँ दी जाती हैं ताकि आपको जानकारियाँ तो मिले, ताकि आपके मन में जिज्ञासा तो जागे कि आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करके अपने जीवन को बर्बाद होने से, कष्टदायी होने से बचा सके। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइए। लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए सोशल मीडिया पर ताकि औरों का भी भला हो सके। और दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन आता है उसको जरूर दबाइए, तभी हमारी नई वीडियो सबसे पहले फ्री में प्राप्त कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, नमस्ते, जय हिंद। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में।